सूखी खांसी दूर करने के घरेलू उपचार। कफ एक ऐसी समस्या है जो बहुत आम होती है और हर किसी को कभी भी हो सकती है। मौसम के जरा से बदलाव से हमारे शरीर में सबसे पहले असर होता है और सूखी खांसी जैसी बीमारी हमें जकड़ लेती है। सर्दी होने से हमारी नाक, गला सभी बंद हो जाता है और हमें सांस लेने तक में कठिनाई होती है। कई बार सर्दी तो ठीक हो जाती है लेकिन खांसी पीछा नहीं छोड़ती और ये खांसी बिना कफ के सूखी होती है। सूखी खांसी होने के कारण वायरल संक्रमण, फ्लू, सर्दी, स्मोकिंग, धूल मिट्टी के संपर्क में ज़्यादा रहना, किसी बड़ी बीमारी का होना जैसे कि टीबी, अस्थमा, फेफड़ों में कैंसर, इन सभी कारणों से हमें खांसी होने लगती है। खांसी लगातार होने से हमें सीने में और सर में दर्द भी होने लगता है। खांसी की वजह से हमें अच्छे से खा पी भी नहीं पाते और किसी पार्टी मीटिंग जाने में भी हमें शर्मिंदगी महसूस होती है। लगातार आती खांसी हमें सब लोगों की नज़र में ले आती है और हमारी वजह से दूसरे भी परेशान होने लगते हैं। सूखी खांसी सबसे ज़्यादा संक्रमण फैलाते हैं। इसके कीटाणु मुख से निकलकर हवा में मिल जाते हैं और दूसरे के शरीर में सांस के द्वारा अंदर चले जाते हैं, जिससे दूसरा व्यक्ति भी इससे संक्रमित हो जाता है। इसलिए लोग खांसी वाले इंसान के संपर्क में आने से कतराते हैं। खांसी वाले व्यक्ति को हमेशा अपने साथ एक रुमाल या मास्क पहनना चाहिए और जब भी खांसी आए रुमाल मुंह पर रखें ताकि कीटाणु किसी और तक ना पहुंचे। वैसे तो खांसी की बहुत सी दवाइयाँ बाजार में उपलब्ध है और इनसे हमें आराम भी मिल जाता है, लेकिन अगर इसका इलाज हमें घर पर ही मुफ्त में मिल जाए तो क्या बात है। आयुर्वेद में हर बीमारी का इलाज है और ये इलाज बहुत ही असरदार होता है। आयुर्वेद में बीमारी धीरे धीरे लेकिन जड़ से मिट जाती है। सूखी खांसी दवाई खाने के बावजूद 1 से 2 दिन में ठीक नहीं होती है। इसे ठीक होने में 10 से 15 दिन, कई बार तो महीने लग जाते हैं। ये दवाई कई बार अपना असर भी नहीं दिखाती। तो चलिए आज हम आपको सूखी खांसी दूर करने के घरेलू उपचार के बारे में बताते हैं। सूखी खांसी दूर करने के ये घरेलू तरीके बहुत ही किफ़ायती और असरदार होते हैं। जब भी आपको या आपके घर वालों को यह बीमारी हो, आपको बस अपने घर में मौजूद सामान के अनुसार इसका इलाज करना है। सूखी खांसी के ये घरेलू नुस्खे आपको इस बीमारी से ठीक करेंगे। ये तरीके आपके किचन में ही हैं, बस आपको नज़र घुमाने की ज़रूरत है। ये घरेलू उपचार दवाई से ज़्यादा टेस्टी और असरदार होते हैं, जिसे आपके बच्चे भी आसानी से स्वाद ले लेकर खाएंगे। शहद का उपयोग। एक शोध के अनुसार शहद खांसी में किसी दवाई से ज़्यादा असरदार होती है। इनमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है जो खांसी के कीटाणु को नष्ट करती है। यह तरीका बच्चे, बड़े सभी पर असरदार होता है और खाने में टेस्टी होने के कारण सब इसे चाट चाट कर खाते हैं। 1 चम्मच शहद को दिन में 3 बार लें, इससे आपको ज़रूर आराम मिलेगा। रात को सोने से तुरंत पहले ज़रूर लें, इसमें आपको सोते वक्त खांसी नहीं आएगी और आप चैन से सो पाएंगे। बच्चों को आधा चम्मच ही खिलाएं। यह इलाज आप बच्चों के लिए भी अपना सकते हैं। हल्दी का उपयोग। सूखी खांसी के लिए हल्दी बहुत ही अच्छा इलाज है। हल्दी का प्रयोग आयुर्वेद में बहुत समय से होते आ रहा है। हल्दी हमारे सौंदर्य को निखारने के साथ स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी होता है। आधा कप पानी को उबाल लें, उसमें 1 टीस्पून हल्दी, 1 दालचीनी स्टिक और 1 टीस्पून काली मिर्च मिलाएं। इसे 1 से 2 मिनट और उबालें, फिर इसमें 1 टेबल स्पून शहद मिलाएं। अब इसे दिन में 2 बार पिएं जब तक आपको आराम न मिल जाए। इसके अलावा 1 कप पानी में 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच अजवाइन डालें। इसे तब तक उबालें जब तक वह आधा न रह जाए। अब इसमें शहद मिलाएं। अदरक का उपयोग। अदरक खांसी के लिए नेचुरल दवाई है। अदरक के कुछ कुछ टुकड़े 1 कप पानी में उबाल लें, फिर इसे 2 चम्मच शहद मिलाएं और इसे दिन में 2 से 3 बार पिएं। खांसी में ज़रूर आराम मिलेगा। इसके अलावा आप अदरक के कुछ टुकड़े ऐसे ही चबा सकते हैं। नमक के पानी का उपयोग। कफ में नमक का पानी बहुत ही असरदार होता है। यह गले के दर्द को दूर कर खांसी से भी आराम देता है। 1 गिलास गुनगुना पानी लें, उसमें 1 टेबल स्पून नमक मिलाएं। अब इस पानी को मुंह में लेकर गरारे करें। इस प्रक्रिया को दोहराते रहें, इससे आपके गले को बहुत ही आराम मिलेगा।
नींबू का उपयोग। नींबू में विटामिन सी होता है जो कफ के संक्रमण को दूर करता है। 2 टेबल स्पून नींबू के रस में 1 टेबल स्पून शहद मिलाएं। इसे दिन में कई बार पिएं, आपकी खांसी कम हो जाएगी। लहसुन का उपयोग। लहसुन में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है जो खांसी को दूर करने में सहायक होती है। 1 कप पानी में 2 से 3 लहसुन की कलियां डालकर उबालें। इसे थोड़ा ठंडा कर इसमें शहद डालें और पी लें। प्याज का उपयोग। खांसी के उपचार के लिए बहुत ही आसान तरीका है। आधा टीस्पून प्याज के रस में आधा टीस्पून शहद मिलाएं और इसे दिन में 2 से 3 बार पिएं। इससे आपको जरूर आराम मिलेगा। काली मिर्च का उपयोग। काली मिर्च भी कफ में बहुत आराम देती है। इसे पीसकर दूध में मिलाकर खाएं, खांसी में आराम मिलेगा। इसके अलावा इसे पीसकर घी में थोड़ा भून लें और इसे रोज खाएं, खांसी जल्द ही ठीक हो जाएगी। चाय का उपयोग। सर्दी खांसी में जी चाहता है बस कुछ गर्मा गर्म पीने का। ऐसे में चाय से अच्छा क्या मिलेगा। आप अपनी रोज की चाय में तुलसी, काली मिर्च और अदरक मिला लें। इससे आपकी खांसी में बहुत जल्द आराम मिलेगा। तुलसी का उपयोग। तुलसी के पत्तों का रस निकालकर उसमें शहद मिलाएं, फिर इसमें अदरक का रस भी मिलाएं। इसे आप रोज दिन में 2 बार लें, आपको खांसी से जरूर आराम मिलेगा। गाजर के जूस का उपयोग। गाजर का जूस निकालें, उसमें थोड़ा पानी भी मिला लें। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 3 से 4 बार पिएं, आपको आराम मिलेगा। बादाम का उपयोग। बादाम में बहुत से पोषक तत्व होते हैं जो कफ में आराम देते हैं। 4-5 बादाम को रात भर पानी में भिगो दें। अगले दिन इसे पीसकर पेस्ट बना लें। अब इसमें 1 टीस्पून बटर मिला लें। इसे दिन में 3 से 4 बार तब तक लें जब तक आपको आराम न मिल जाए। ये सभी तरीके नेचुरल हैं और आप ये तरीके बच्चों के लिए भी उपयोग कर सकते हैं। इससे किसी को कोई भी नुकसान नहीं होगा और आपको जरूर बहुत ही अच्छे परिणाम मिलेंगे। लेकिन अगर आपको 2 हफ्तों में भी आराम नहीं मिला है तो आप अपने डॉक्टर को जरूर दिखाएं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।